हे गाइस, मेरा भी नवीन ऑप्टिक है नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A3 Pro 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम्स के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से कुछ रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे कि गाइस आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, साउंड शो नहीं कर रहा है, तो गाइस आप कैसे साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड नीचे में आपको साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाना है। एंड गाइस यहाँ पे आपको साउंड मोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो गाइस यहाँ पे आप क्या करिएगा, यहाँ पे आप रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करके रखिएगा। अगर गाइस आपके फ़ोन में वाइब्रेट या फिर साइलेंट मोड होगा तो आप रिंगिंग वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करके रखिएगा, क्योंकि इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी किसी भी चीज़ का साउंड नोटिफिकेशन सुनाई देगा तो आपको नोटिफिकेशन का साउंड भी शो करेगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड गाइस अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप सेटअप कर दीजिएगा। तो इस स्टेप से गाइस आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।